Hello, my dear students. Today we are going to discuss topic organic compounds and their series. Organic compounds. The compounds of carbon containing hydrogen and other elements like oxygen, phosphorus, nitrogen are known as organic compounds. And the branch of chemistry which deals with these organic compounds is known as organic chemistry. So organic chemistry jo hum padhne ja rahe hain, that is hydrocarbons. Hydrocarbons को हम डिवाइड कर सकते हैं टू वर्ड्स के अंदर, हाइड्रो प्लस कार्बन्स, वेयर हाइड्रो मीन्स हाइड्रोजन एंड कार्बन मीन्स कार्बन, मीन्स अ कंपाउंड कंटेनिंग ओनली कार्बन एंड हाइड्रोजन. वी आर फर्दर सब डिवाइडिंग हाइड्रोकार्बन्स इन टू टू पार्ट. वन इज द सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन एंड अनदर आर द अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स. सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स के अंदर वो कंपाउंड्स आते हैं जिसके अंदर कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड होता है. अगेन टेलिंग यू, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड होता है और उस सीरीज को कहते हैं एल्केन सीरीज, जिसका जनरल फॉर्मूला होता है CnH2n+2. इससे पूरी की पूरी सीरीज कैसे बनाएंगे वो भी हम आगे देखेंगे. इनके अंदर एल्केन सीरीज के अंदर जो बॉन्ड एंगल होता है, मीन्स द एंगल बिटवीन टू बॉन्ड्स, दैट इज 109°28. अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड या कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड होता है उसे हम कहते हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स. डबल बॉन्ड की सीरीज एल्कीन सीरीज कहलाती है, जिनका जनरल फॉर्मूला होता है CnH2n और उनके बीच में जो एंगल होता है दैट इज 120°. ट्रिपल बॉन्ड की जो सीरीज होती है दैट इज नोन एज एल्काइन सीरीज एंड द जनरल फॉर्मूला इज CnH2n-2 एंड द बॉन्ड एंगल बिटवीन टू बॉन्ड्स is 180°. Next we are going to learn about how to name the series. First we will be learning about the naming of series and then hum unke formulae and structures karenge series wise. So first of all you need to learn about the number of carbon atom and their naming. If a compound contain one carbon atom then it is known as meth. Two carbon atom eth, 3 pro, 4 bute, 5 pen, 6 hex, 7 hept, 8 oct, 9 non and 10 dec. So accordingly alkane series taking the last 3 alphabet A and E. So jitne bhi hamare number of carbon hai uske piche agar carbon carbon single bond hai to uske piche A and E lag jayega, it becomes methane, ethane, propane, butane, pentane similarly. If carbon carbon double bond is present and number of carbon is 1, it becomes methane, methane, propene, butene, pentene, etc. as E and E, last 3 alphabets of alkene. And if triple bond is present and taking the last 3 alphabets Y and E, it becomes methine, ethine, propine, butine, pentine, similarly to 10. Remember one thing, that methane and methine does not exist. The reason I will be telling you now only. Now the first series is alkane series. आपको number of carbon atom, word root name और उसे alkane series को name कैसे करना है वो मैं बता चुकी हूँ. अब formulae and structure कैसे बनाने हैं we will be discussing this. So first is a general formula, that is CnH2n+2. What does it mean? That let the value of n is equal to 1 till 10. So the formula is CnH2n+2. So keep the value, if n is equal to 1 then C1H2 1+2. 2 into 1 2 plus 2 4 and C ka 1 mention kare ya na kare it's okay. So the formula becomes CH4. Similarly, you can place here 2, 3, 4, 5, 6. Then all the formulas will be coming here one by one. Now talking about the structure. Methane structure. Methane as the formula is CH4, single carbon with 4 hydrogen. Second is C2H6, 2 carbon with 6 hydrogen. Remember one thing, carbon can only bond with other 4 atoms, only 4 bond. And hydrogen can only make single bond. So C3 means C between single bond and here will be the 8 hydrogens.
Now, if we talk about butane, butane is 4 carbon, 1, 2, 3, 4, and then how many hydrogen? 10 hydrogen. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Similarly, you can draw all the structures of alkene series. The second series is alkene series, carbon-carbon double bond. Again, you know, all these things, we will be continuing with the general formula. Here, the general formula is CnH2n. So, placing the value of N1, it becomes CH2. So, starting with the formula CH2, you can place 2, 3, 4 till 10 and you will be getting all the formulas. Now, talking about the structure CH2. CH2. This is the formula of methane. But the important question which is asked in board is that what name the first member of alkene series. And the answer is the first member of alkene series is not methane. Why it is not methane? Because I already told you कि carbon को चार bond बनाने जरूरी है. यहाँ आप देख सकते हो कि सिर्फ carbon के hydrogen के साथ दो bond है. इसीलिए ये exist नहीं करता. So the first member becomes ethene and the carbon double bond with this. Now you can see every carbon atom, this 1, 2, 3, 4 bond and this carbon 1, 2, 3, 4 bond. Okay. Now in case of propane, 3 carbon are there. You can place a double bond anywhere you want, either here or here. So, but you have to give only one double bond in the whole series. So, 1, 2, 3, 4, here only 1, 1, 2, 3. So, the formula is C3H6. You know, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, C3H6. Similarly, you can make all the structures of all the compounds given in alkene series. So, the third and the last series is alkyne series. About the number of carbon atom word and naming, we had already discussed. So, directly starting with the general formula, that is CnH2n-2. Again, we have to put the value of N starting from 1 till 10. So, when we place N is equal to 1, the formula becomes only C. And when we place N is equal to 2, the formula becomes C2H2. So, अगर आप यहाँ पे देखिए, single C तो exist ही नहीं करता. So, accordingly, कि methane भी हमारे पास exist नहीं करता. जैसे कि previous series, alkene series में, first member methane exist नहीं करता. उनका first member क्या है? Ethene. Similarly, alkyne series में भी first member methane exist नहीं करता. इनका first member क्या है? Ethane. Okay? So, the structure, it doesn't exist. So, अगर हम C2H2 की बात करते हैं, 2 carbon, between them triple bond and single hydrogen for both, it becomes ethane. If we talk about propyne, 3 carbon, 1, 2, 3 and 1. You can place the triple bond here also and single bond here also. And C3, 1, 2, 3, 4 हो गए इसके. इस कार्बन के ऑलरेडी 4 है, इसके 3 है, तो एक हाइड्रोजन हम इसको देंगे. सो इट बिकम्स C3H4. टॉकिंग अबाउट द नेक्स्ट ब्यूटाइन, ट्रिपल बॉन्ड. अगर हम ट्रिपल बॉन्ड किसी भी एज पे लेते हैं, जैसे कि यहां दिया मैंने या यहां दिया, देन इट बिकम्स टर्मिनेटिंग. और अगर हम सेंटर में देते हैं, देन इट बिकम्स नॉन टर्मिनेटिंग. आफ्टर गिविंग अ सिंगल ट्रिपल बॉन्ड, एक कंपाउंड में एक ही डबल या ट्रिपल बॉन्ड आना चाहिए. सो यहाँ पे हमने ट्रिपल बॉन्ड इसको दे दिया, तो इस कार्बन के ऑलरेडी 4 कंप्लीट है, 3 हम इसको देंगे. इसके 4 कंप्लीट है, इसके भी 4 कंप्लीट है, और 3 हम इसको देंगे, तो हमारा फॉर्मूला बन जाता है C4H6. सिमिलरली आप सारे के सारे जितने भी हमारी पूरी सीरीज है उनके कंपाउंड के स्ट्रक्चर्स को बना सकते हैं. सो दीज वर ऑल 3 सीरीज. Cyclic compounds. When the compounds of carbon arrange themselves into a ring, then the compounds are known as cyclic compounds. Here we are dividing the cyclic compounds into two parts again, saturated and unsaturated. हमने पहले भी पढ़ा है, saturated का मतलब होता है single bond. मतलब ring के साथ single bond होना, that is saturated cyclic compounds. And saturated cyclic compounds को हम cycloalkenes के नाम से जानते हैं. For example, this is cyclohexene. Cyclo means a ring and hex means 6, ane means single bond. Means, एक ऐसी closed ring जिसके अंदर 6 carbon है with the single bond.
यहाँ पे हर एक पॉइंट के ऊपर, हर एक पॉइंट पर हमारा क्या है, कार्बन है। तो यहाँ पे टोटल हमारे 6 कार्बन हो गए और हर एक कार्बन के पास 2 हाइड्रोजन है। देन द फॉर्मूला बिकम्स C6H12। मूविंग टुवर्ड्स द अनसेचुरेटेड साइक्लिक कंपाउंड्स, अनसेचुरेशन मीन्स डबल एंड ट्रिपल बॉन्ड, मीन्स साइक्लिक मीन्स क्लोज रिंग के अंदर डबल या ट्रिपल बॉन्ड होना क्या कहलाता है, साइक्लिक कंपाउंड्स, अनसेचुरेटेड साइक्लिक कंपाउंड्स। सो व्हेन साइक्लिक प्लस डबल बॉन्ड इज देयर, दैट इज नोन एज साइक्लोएल्कीन्स। फॉर एग्जाम्पल C6H6, दिस इज नोन एज बेंजीन, जिसमें हमारे पास अगेन 6 कार्बन है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 कार्बन है एंड 6 ही हाइड्रोजन है, और इसके अंदर अल्टरनेट डबल एंड सिंगल बॉन्ड है, मीन्स डबल सिंगल डबल एंड सिंगल। सो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो हर एक कार्बन के साथ हमारा वही, मैंने इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में दिखाया है कि यहाँ पे हम डबल एंड सिंगल बॉन्ड दिखा सकते हैं, और हर एक कार्बन के पास कितना है, हमारे पास 1 हाइड्रोजन है, क्योंकि याद रहे कार्बन 4 से ज्यादा बॉन्डिंग नहीं कर सकता। सो हर एक कार्बन की यहाँ पे टेट्रावेलेंसी भी कंप्लीट हो रही है, और देन कंप्लीट स्ट्रक्चर फॉर्म्स C6H6। अगर हमारे पास साइकिल के साथ ट्रिपल बॉन्ड है, उसे हम क्या कहते हैं, साइक्लोएल्काइन्स। एग्जांपल्स बहुत है साइक्लोएल्काइन्स के, लेकिन वो थोड़े कम स्टेबल है, रीजन बीइंग द रिंग स्ट्रेन, जो आप हायर क्लासेस के अंदर पढ़ेंगे। लास्टली एसोसिएटेड विद दिस टॉपिक इज एरोमेटिक कंपाउंड्स। अगर दो या दो से ज्यादा बेंजीन रिंग फ्यूज हो जाती है तो वो कहलाते हैं हमारे पास एरोमेटिक कंपाउंड। फॉर एग्जाम्पल यू कैन सी द स्ट्रक्चर एंड दिस इज नेप्थलीन आइसोमेरिज्म। द फिनोमिना इन विच अ कंपाउंड हैज सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बट डिफरेंट स्ट्रक्चर्स इज नोन एज आइसोमेरिज्म, और उन डिफरेंट स्ट्रक्चर्स को हम क्या कहते हैं, आइसोमर्स। फॉर एग्जाम्पल वी हैव टेकन द एग्जाम्पल ऑफ ब्यूटेन, फॉर्मूला इज C4H10। सिंपल ब्यूटेन है ये हमारे पास, इसे हम एन ब्यूटेन भी बोल सकते हैं, क्योंकि एन यर स्टैंड्स फॉर नॉर्मल विच मीन्स अनब्रांच्ड। बट इफ आई टेक अ सिंगल कार्बन फ्रॉम हियर एंड प्लेस इट अंडर एनी ऑफ द 3 कार्बन एटम, सो इट बिकम्स आइसो ब्यूटेन। आइसो स्टैंड फॉर ब्रांचेड फ्रॉम वन साइड, और अगर हमारे पास ऊपर भी हम एक और कार्बन एटम लगा दें, इट बिकम्स न्यू। बट यहाँ पे हम इससे ज्यादा कार्बन एटम को शफल नहीं कर सकते, क्योंकि फिर वो अनस्टेबल हो जाएगा। दैट्स वाई द ब्यूटेन हैज टोटली 2 आइसोमर्स। सिमिलरली नेक्स्ट पेंटेन हैज 3 आइसोमर्स एंड हेक्सेन हैज 5 आइसोमर्स। सो वी कैन मेक मेनी आइसोमर्स ऑफ डिफरेंट कंपाउंड्स। एटम और ग्रुप ऑफ एटम जो किसी भी कंपाउंड के साथ जुड़कर उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज को डिटरमाइन करता है, उसे हम कहते हैं फंक्शन ग्रुप। हियर आई हैव रिटन 8 फंक्शन ग्रुप, जिसमें से फर्स्ट 4 फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये 4 जो है दे आर यूज्ड एज प्रीफिक्स। मतलब अगर किसी भी कंपाउंड के साथ ही जुड़ जाते हैं तो इनका नाम पहले लिखा जाता है, जैसे हिंदी में उपसर्ग होते हैं, वैसे ही फॉर फ्लोरीन वी लाइक फ्लोरो, क्लोरीन क्लोरो, ब्रोमीन ब्रोमो एंड आयोडीन आयोडो। दीज नेक्स्ट 4 इनके नाम जो है दे आर यूज एज सफिक्स, जैसे हिंदी में होते हैं प्रत्यय, मतलब किसी भी कंपाउंड के नाम के बाद लिखे जाते हैं। जैसे कि OH रिप्रेजेंट्स एल्कोहल, तो इसके लिए हम यूज करते हैं OL एज सफिक्स। CHO मीन्स एल्डिहाइड, इसके लिए हम यूज करते हैं AL। COOH कार्बोक्सिलिक एसिड, दिस इज फॉर दिस इट इज यूज ओइक एसिड। एंड C डबल बॉन्ड O कीटोन, दैट इज ONA एज अ सफिक्स। 3 चीजें आपको बहुत इंपॉर्टेंटली यहाँ पे याद रखनी है। फर्स्ट दैट क्लोरो, फ्लोरो, ब्रोमो, आयोडो एंड एल्कोहल, इन्हें आप कंपाउंड के किसी भी हाइड्रोजन को रिप्लेस करके एड ऑन कर सकते हैं, नो इश्यूज विद दैट। बट जो हमारा एल्डिहाइड एंड कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, ये सिर्फ टर्मिनल्स पे ही आएंगे, मैंने आपको अभी बताया था टर्मिनेटिंग्स, तो वहां पे ये टर्मिनल्स पे ही आएंगे। एंड जो हमारा ये ग्रुप है कीटोन ग्रुप, ये हमेशा नॉन टर्मिनेटिंग ही रहेगा। कैसे रहेगा, लेट्स लर्न इन नॉमेनक्लेचर। नॉमेनक्लेचर मीन्स नेमिंग ऑफ द कंपाउंड्स। इट वॉज गिवन बाई IUPAC, इंटरनेशनल यूनियन ऑफ प्योर एंड अप्लाइड केमिस्ट्री, क्योंकि जब इतने सारे कंपाउंड्स है तो आइडेंटिफाई करने के लिए नेम्स की तो जरूरत है ही। सो 2 वेज हैं आइडेंटिफाई करने की। एक हमारे पास क्या है कि हम स्ट्रक्चर से किसी भी कंपाउंड को नेम दें, और एक नेम से हम किसी कंपाउंड का स्ट्रक्चर बनाए। सो लेट्स सी सबसे पहले स्ट्रक्चर से नेमिंग कैसे करें।
फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू काउंट द नंबर ऑफ कार्बन एटम. जैसे फर्स्ट केस के अंदर कितने कार्बन है, 1, 2, 3. 3 के लिए हम क्या यूज करते हैं, प्रो, राइट. अब ये तो हमारे पास सिंपल है, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है तो ये प्रोप एन है. लेकिन अगर हम किसी भी हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दे और यहाँ पे मैंने OH लगा दिया तो OH क्या होता है हमारा, एल्कोहल. तो यहाँ पे क्या हो जाता है, सिंगल बॉन्ड प्रोपेन आना चाहिए था, लेकिन क्योंकि अब OH जो है वो सफिक्स के तौर पे यूज होता है तो हम यहाँ पे E हटा के इस पे OL लगा देंगे तो ये बन जाता है हमारा प्रोपेनॉल. इफ आई रिप्लेस एनी ऑफ द हाइड्रोजन विद फ्लोरीन, नाउ फ्लोरीन इज अ प्रीफिक्स, सो अब हम यहाँ पे क्या कर देंगे, यहां से दोबारा से ये ऑल हटा के ई प्रोपेन नॉर्मल एंड आगे हम क्या लिख देंगे, फ्लोरो. तो ये बन जाएगा फ्लोरो प्रोपेन. सिमिलरली क्लोरो प्रोपेन, ब्रोमो प्रोपेन, आयरो प्रोपेन. सो दिस वॉज ऑल अबाउट प्रीफिक्स. सफिक्स हमारा OH हम पढ़ चुके हैं. नाउ द सेकेंड वन, अगेन काउंट द कार्बन एटम, 1, 2, 3, 4, 5. फॉर 5 पेंट एंड सबके बीच में कैसा बॉन्ड है, सिंगल, दिस इज पेंटेन. नाउ यहाँ पे हमारा इस पोजीशन पे क्या है, फंक्शनल ग्रुप. नाउ द फंक्शनल ग्रुप इज CHO. CHO इज एल्डिहाइड, जिसके लिए हम सफिक्स का यूज करते हैं AL. सो पीछे से हम E हटाएंगे और लगा देंगे AL, सो इट बिकम पेंटानल. थर्ड इज अगेन काउंट द कार्बन एटम, 1, 2, 3, 4. 4 के लिए हम क्या यूज करते हैं, ब्यूट. नंबर ऑफ कार्बन एटम्स के हमारे हो गए 4 एंड उनके बीच में क्या है, सिंगल बॉन्ड, इट बिकम्स ब्यूटेन. बट यहाँ पे हमारा फंक्शनल ग्रुप क्या है, COOH, दैट इज कार्बोक्सिलिक एसिड. तो पीछे से हम ई हटाएंगे और लगा देंगे ऑइक एसिड, सो ये बन गया हमारा ब्यूटानोइक एसिड. फोर्थ हमारे पास अगेन काउंट द नंबर ऑफ कार्बन एटम, 1, 2, 3. 3 के लिए हम क्या यूज करते हैं, प्रॉक. सिंगल बॉन्ड है कार्बन के बीच में एन, लेकिन यहाँ पे हमारे पास कैसा ग्रुप है, सेंटर में. मैंने अभी बताया नॉन टर्मिनेटिंग, कॉर्नर्स पे नहीं होना चाहिए, सेंटर में है. कौन सा, कीटोन ग्रुप, जिसके लिए हम सफिक्स क्या यूज करते हैं, ONE. तो पीछे से हम E हटाएंगे और लगा देंगे यहाँ पे ONE, तो ये बन गया हमारा प्रोपेनॉल. सो आपको जो याद रखना है नेमिंग के लिए रूल्स, सिंपल है, काउंट द नंबर ऑफ कार्बन एटम फर्स्ट, देन चेक करिए कि कार्बन कार्बन के बीच में बॉन्ड कैसा है. इफ सिंगल बॉन्ड इज देयर पीछे लगेगा ANE, डबल है ENE, ट्रिपल है तो YNE. और उसके बाद चेक करिए कि फंक्शनल ग्रुप क्या प्रेजेंट है, अगर प्रीफिक्स के फॉर्म में प्रेजेंट है तो नाम कंपाउंड के आगे, और अगर सफिक्स के फॉर्म में प्रेजेंट है तो जो हमारे वर्ड्स हैं, लेटर्स हैं, वो हमारे नाम के पीछे. सेकेंड आता है कि अगर नेम गिवन है तो स्ट्रक्चर कैसे बनाए. अगेन हम हेप्टानॉन को क्या लिख सकते हैं, हेप्टेन प्लस ONE. हेप मीन्स 7 कार्बन, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. और सबके बीच में ANE का मतलब क्या है कि सबके बीच में सिंगल बॉन्ड. नाउ ONE हम सफिक्स किसके लिए यूज करते हैं, कीटोन ग्रुप के लिए, जो कैसा है, नॉन टर्मिनेटिंग, मतलब सिर्फ इस और इस पोजीशन को छोड़कर आप कहीं भी ऊपर नीचे आप क्या कर सकते हैं, सी डबल बॉन्ड ओ इंसर्ट कर सकते हैं. तो यहाँ पे मैंने अपना सी डबल बॉन्ड ओ इंसर्ट कर दिया. रेस्ट उसके बाद आप क्या करिए, हाइड्रोजन को पूरा कर दीजिए. ध्यान रहे इस कार्बन पे ऑलरेडी 4 है तो इसके ऊपर कोई और हाइड्रोजन नहीं आएगा. तो यहाँ पे ये सारा जो डैश है वो रिप्रेजेंट करता है कि वो हाइड्रोजन के साथ बॉन्डिंग है. सो देखिए बहुत सिंपल से रूल है नॉमेनक्लेचर के, जस्ट इसको प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा. होमोलोगोसिस, द फैमिली ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैविंग सेम फंक्शनल ग्रुप एंड सेम केमिकल प्रॉपर्टीज इज नोन एज होमोलोगोसिस. वी आर हैविंग 3 सीरीज, राइट, एल्केन, एल्कीन एंड एल्काइन्स. एंड आई हैव टेकन हियर एल्केन सीरीज एंड फर्स्ट 5 मेंबर ऑफ इट. सो फर्स्ट 5 मेंबर्स मैंने यहाँ पे लिए है और सब मेंबर्स में से 1 by 1 हाइड्रोजन को, ओनली 1 हाइड्रोजन को रिमूव कर दिया है. जैसे CH4 becomes CH3, C2H6 becomes C2H5, C3H8 becomes C3H7, C4H10 becomes C4H9 and C5H12 becomes C5H11. And now I had added OH group in all the 5 members. So now this series, जिसके अंदर हमारे पास सारे के सारे members के पास same functional group है, इसे हम कहते हैं homologous series. And क्योंकि कोई भी functional group chemical properties को determine करता है, and because all the having the same functional group, तो सबकी chemical properties same हो जाती है. Now what are the characteristics of homologous series? First, every adjacent member differ by CH2 group. See how?
If we cancel out each other, the difference between this and this is C, and 3 and 5 is 2. The difference is CH2, or we can say of 14 units. How 14 units? Because atomic mass of carbon is 12 and 2 hydrogen 2. So it becomes 14 unit. Second, the functional group is same, already learned. Third, the chemical properties are same. And the fourth one is because chemical properties are same, but the physical properties are altering here as the molecular mass is increasing. Hope students you understood the concept. Please do practice the naming of compounds. We'll meet in next video. Till then, take care.